नेपा नगर क्षेत्र में रूठे इंद्रदेव अन्नदाताओं के चेहरे पर चिंता की लकीरें खिंची। बोनी किया हुआ बीज खराब हुआ। बारिश नहीं होने से क्षेत्र में मातम छाया। इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए ग्रामीण अंचलों में पुरानी परंपराओं के अनुसार पूजन किए जा रहे हैं। आदिवासी लोग गीत गाकर, महिलाएं सिर पर पानी के घड़े रखकर इंद्रदेव को प्रसन्न करने के जतन करती नजर आ रही हैं। इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए हो रहे पूजन में शामिल हुई नेपा नगर क्षेत्र की विधायक सुमित्रा देवी कासडेकर आदिवासी समाज के लोगों के बीच पहुंची और क्षेत्र में अच्छी बारिश हो, इसके लिए विधायक ने आदिवासी परंपरा अनुसार इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए समाज के लोगों के साथ गीत गाए, नृत्य भी किया। विधायक ने आदिवासी भाषा में गीत गाकर, सर पर मटकी रखकर घर घर जाकर उनके साथ पानी भी मांगा। आदिवासियों की परंपरा का निर्वहन कर इंद्रदेव और आदिवासी देव ढेडर माता से क्षेत्र में अतिशीघ्र वर्षा को लेकर विधायक ने प्रार्थना भी की। आप डावरा में जो आपके सर में घड़ा लेकर भाइयों के साथ खड़ी हो, तो क्या उद्देश्य है आपका? ये जो अभी बारिश के मौसम है पर बारिश नहीं हो पा रही है और हमारे जो आदिवासी समाज है ये सर पे घड़ा लेकर और ये देख डेडरा माता के नाम से इंद्र भगवान को हम मनाते हैं और सर पे घड़ा लेकर जाकर भगवान को पहले नहलाते हैं और एक दूसरे के आंग में पानी डालते हैं ताकि हमारे जो किसान भाई है जो भी परेशान है, क्योंकि बारिश नहीं हो रही है और इसलिए परेशान है, तो हमें ये इंद्र भगवान को मना रहे हैं।